डीजी स्पोर्ट्स है सर, ये डीजी स्पोर्ट्स के बिल्कुल सामने, ये डीजी स्पोर्ट्स का ऑफिस है, इसके बिल्कुल सामने क्या है। अच्छा ए चलो सर पर जाओ, चल सर ऊपर क्यों मार रहे हो, तो ले आओ 5 इंच लिया तो जाओ ना, ऐसे ही बड़ा का टाइम है रोटी मत कहते मत ले ले मैं लगा दे
तो गंदा आवाज है। क्या आवाज है। बिल्ली देखो कैसे डरी हुई। ओ ये सबसे प्यारा है। ओह ओए। अच्छा, इन लोगों को डर भी नहीं लगता है। यहाँ तक इसको गिर रहा है देखो। तो भाई दूर रखी गाड़ी। अच्छा नजदीक गाड़ी खड़ी नहीं। सही है। तो ये तो दरमियान में फट भी जाते ना। शुरू वो थोड़ा पीछे कर रहा था। क्या बद आवाज है इसकी। जो है ये तो इधर आ रहे भाई सारे करीब। बड़ा रिस्की है। ओ तेरी तो आवाज तो ये है ना। बड़ा इसके काम है। अभी तो चैनल को सब्सक्राइब करना बनता ही है। तो
ये क्या था भाई? गाड़ी पीछे कर ले भाई। ओए होए होए, ये नीचे ही फट गया। हाँ वो नीचे ही फट गया। ये तो बहुत अच्छा हो गया, बच की बचत हो गई। बड़ा रिस्की काम था। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि आने वाली हर वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। इसी तरह की ख़तरनाक वीडियोज़ आप तक पहुंचाएंगे। थैंक यू।